So as Kevin said, I'm a breeding lead at Dryland Crops at CIMMYT. And as he mentioned, this is a new program we started at CIMMYT. What I'd like to do is take a couple of minutes here just to introduce this program to all of you and also so help you understand, you know, how we can work together with CIMMYT and the CGNARS network we are setting up. So first of all, you know, as many of you heard, through the various social media and through your linkages with CIMMYT, that CIMMYT has just released this month, 2030 strategy. And in that strategy, you know, we have identified five major programs that includes wheat, maize, and which has been our traditional programs at CIMMYT, genetic resources, which has been there since many years, and also sustainable agri-food system, which is also a newly formed program, you know, by taking into account other programs which were at CIMMYT. And what I have highlighted here is the dryland programs, which is a newly created program at CIMMYT just recently. And I would like to encourage you to visit our strategy page on CIMMYT website. And I think what you'll find is the dryland crops are quite critical for us to deliver all of the five objectives of CIMMYT's new strategy. Now, what are we doing to achieve those objectives of the strategies? And one of the objectives of strategies around partnerships. And what we're doing is we're creating a crop improvement networks. So these networks are currently are being created in Africa by bringing together 17 different national agriculture research and extension systems. So these NARS program, you know, have their own breeding programs. And so we're bringing these breeding programs together under the aegis of what we are calling, you know, crop improvement networks. So the aim of this crop improvement network is to together design and develop the strategies for those two regions, which are highlighted on the graph here, on the map here on the right, which are Eastern and Southern Africa regions shown in the red color and the Western Central Africa region shown in the green color. And the idea here and the mantra is to co-design, co-develop, and co-implement. And in this case, CIMMYT is catalyzing the development of this network for sorghum, pearl millet, groundnut, finger millet, pigeon pea, and chickpea. And then we're working with our colleagues at IITA and SEAT for cowpea and common bean. So millets are key part of, you know, developing this crop improvement network. So you might ask, you know, why, you know, need of this crop improvement networks. The first and the, I mean, short to medium term need is really is leveraging the complementary strength which exists in each of these countries with each of these NARS partner. अलग अलग ताक जो आप दाएं की तरफ देख रहे हो एक अच्छा सा मार्केट सेगमेंट बनाने के लिए और मटेरियल डेवलपमेंट के लिए और डिलीवर करने के लिए पूरे सिस्टम के तहत तो आप यहां देख रहे हो अलग अलग नार्स हैं जहां पे अलग अलग क्षमताएं हैं यहां पे हम इनकी अलग अलग क्षमताएं को साथ लाते हैं इस नेटवर्क के जरिए और जो और हमारे हमारी दीर्घकालिक लक्ष्य है वहां पे हम अलग-अलग चैलेंजेस को देख रहे हैं और उन चीजों के साथ हम चुनौतियां ले रहे हैं जैसे जलवायु परिवर्तन और नॉर्स और सीजीज और गवर्नमेंट एजेंसीज ताकि वो काम कर सके इस क्रॉप इंप्लीमेंट फार्म में तो नॉर्स नेटवर्क बहुत अहम होगा इन क्षमताओं को बनाने के लिए और लक्ष्य की तरफ बढ़ने के लिए और कैसे हम ये करेंगे एक शेयर्ड नर्स सीजी क्रॉप इंप्लीमेंट प्रोग्राम होगा अलग-अलग लेवल इंपैक्ट्स के लिए और ये प्रोग्राम सीजी और नर्स एक साथ मिलके जैसे सॉर्गम या बाजरा का प्रोग्राम है तो बनाएंगे और देखेंगे कौन से सेगमेंट्स कौन से पाइपलाइंस होने चाहिए और फिर हम ओवरऑल नेटवर्क कैपेसिटी बनाने की कोशिश करेंगे ताकि जितने भी चीजें हम बना रहे हैं और जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं वो मार्केट के हिसाब से हो और एक डेवलपमेंट के हिसाब से हो नई नई टूल्स नई टेक्नोलॉजीज लाके और सीड सिस्टम्स को बढ़ावा देके तो इनसे हम दो आउटकम्स होंगे इंफ्रास्ट्रक्चर कैपेसिटीज एक पार्टनर लेवल की तरफ और
अलग अलग वैरायटीज की भी डेवलपमेंट होगी जो के किसानों की पसंद के अनुतहत होगी। तो हम इस नेटवर्क को बना रहे हैं, क्रॉप एंड रीजन ग्रुप के नेटवर्क को। वेस्ट अफ्रीका ग्रुप एक उदाहरण है और हम लोग डिसिप्लिनरी टीम्स बना रहे हैं, टेक्निकल टीम्स जैसे पैथोलॉजी टीम्स बना रहे हैं हर एक रीजन के लिए। और हमने समितीज बनाई हैं अफ्रीका और वेस्टर्न अफ्रीका में ताकि इस नेटवर्क के तरीके के जरिए हम बढ़ पाए। तो ऑल्सो और मार्केट सेगमेंट और प्रोफाइल भी बनाया जा चुका है जो मार्केट सेगमेंट और प्रोफाइल्स बन जाएंगे। और फिर हम इस कंट्री और क्रॉप ब्रीडिंग प्रोग्राम्स बनाएंगे जो कि किसानों की मदद करेंगे और बताएंगे कि उनकी ज़रूरतें क्या है। और अलग अलग प्रोजेक्ट्स फिंगर प्रिंटिंग के लिए मटीरियल में और जर्म प्लाज्म मटीरियल में, और देखेंगे कि क्या मटेरियल की ज़रूरत है इस ब्रीडिंग प्रोग्राम के लिए। तो हम लोग सिमिट में क्या कर रहे हैं इस कैपेसिटी को बनाने के लिए, हमारे पास बहुत सारे साइंटिस्ट हैं, बहुत सारी कैपेसिटी है केन्या में, और अलग अलग इंस्टीट्यूट्स के साथ हम मिलके काम करते हैं, इंटरनेशनल लोकल पार्टनर्स के साथ भी हम मिलके काम करते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना प्रेजेंटेशन ख़त्म करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद इसके बारे में बात करने का अवसर देने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद हरीश गांधी आपको। यहाँ पे एक Q&A फीचर है जहाँ पे आप अपने प्रश्न लिख सकते हो। एक बार तीनों स्पीकर्स बात कर ले तो कुछ मिनटों देंगे Q&A के लिए, प्रश्न सवाल जवाब के लिए। तो अब मैरियन से मैं निवेदन करूँगा कि अपना स्क्रीन शेयर करे सबके साथ। मैरियन दाऊद ने अपना मास्टर स्टडीज जेनेटिक और प्लांट ट्रेनिंग के ऊपर किया था यूनिवर्सिटी ऑफ माइटी वुडू इन नाइजेरिया में, और उन्होंने फिट यूनिवर्सिटी कंपटीशन में दूसरा स्थान जीता था, और वो एक वेस्ट अफ्रीका क्रॉप इम्प्रूवमेंट यूनिवर्सिटी ऑफ गाना में भी उन्होंने काम किया है। मैरियन को 12 साल का एक्सपीरियंस है बाजरे की ब्रीडिंग में, और उन्होंने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं अलग अलग वैरायटी और डेवलप्स में, जहाँ पे 3 अलग अलग मिलेट के प्रकार बनाए जा चुके हैं एक ब्रिसल के साथ भी, ताकि बर्ड डैमेज की मात्रा कम हो। और उन्होंने फोर्टिफिकेशन और जिंक के अलग अलग तरीकों के बाजरा बनाए हैं ताकि न्यूट्रिशन की पोषण की तकलीफ कम हो सके। तो मेरे लिए गर्व की बात है कि मैं मरियम दाऊद से निवेदन करूंगा कि वो अभी मिलेट के बारे में बताएं, बाजरा के बारे में बताएंगे, रेजिलियंस, न्यूट्रिशन, वैल्यू चेन, इनकम और जलवायु परिवर्तन। तो मेरी प्रेजेंटेशन की ये सब बातें हैं जो मैं बोलने वाली हूँ। और सबसे पहले मैं बाजरा के बारे में बात करना चाहूँगी क्योंकि कुछ लोगों को बाजरा के बारे में नहीं पता। तो बाजरा एक ऐसा अन्न है, अनाज है जो गर्म जगहों में उगता है, और ये सब इंडिया में 7 प्रकार के की बाजरा इंडिया में कल्टीवेट होते हैं। और अगर आप साउथ अफ्रीका में आओगे तो फिर केवल सरगम और पर्ल बाजरा और फिंगर बाजरा मिलता है। तो ये एक फिंगर मिलेट है जो एक उंगली की तरह दिख रहा है। तो हम डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे और क्वांटिटीज देखेंगे। तो प्रोडक्शन और एरिया अलग अलग सूखी रीजन्स में है एशिया में। जब भी मैं एशिया की बात कर रही हूँ तो मैं इंडिया की बात कर रही हूँ, और अफ्रीका वेस्ट एंड सेंट्रल अफ्रीका में मिलता है। एक अच्छी बात मिलेट के बारे में कि वो गर्मियों में होता है और वो मॉइस्चर निकाल सकता है धरती के अंदर से, और कम बरसात में भी 250 मिलीमीटर बरसात में भी वो उग सकता है। इसलिए अफ्रीकन एग्रीकल्चर में ये बहुत अहम है। और बाजरा के लिए
हाई टेम्परेचर, बाजरा हाई टेम्परेचर्स में भी रहता है। तो एक स्टडी जो किया गया था सोरगम और मिलेट्स के लिए हाई टेम्परेचर टॉलरेंस के लिए, और पता चला कि 1.5 डिग्री में एक नेगेटिव इम्पैक्ट था कॉर्न मेज में और सोरगम में, पर मिलेट में नहीं। तो ग्रेन यूज तिल और मेज और सोरगम में एक बहुत बड़ा रिडक्शन किया गया था, लेकिन बाजरा में नहीं। तो इसलिए बाजरा बहुत अच्छा है गर्मियों के क्लाइमेट में। और उनको फर्टिलाइजर भी कम पड़ता है, तो कॉस्ट कम रहता है और प्रॉफिटेबिलिटी बड़ी रहती है। इसलिए बहुत जरूरी, इसलिए जो छोटे पैमाने पे किसान काम करते हैं वो बनाते हैं। सो मिलेट एक डुअल पर्पस क्रॉप है, ग्रेन जो है वो खाने की तरह, और जो बच जाता है वो, और 60% दुनिया के 7% लोग आयरन की कमी दिखाते हैं और बाजरे से न्यूट्रिशन के हिसाब से चीजें आसान हो जाएंगी, क्योंकि आयरन, जिंक, पोटेशियम, फास्फोरस और लिथियम भी है, और बहुत अच्छी विटामिन्स भी हैं इसमें, राइबोफ्लाविन, नाइसिन एंड थायमिन। उनमें फाइबर भी बहुत ज्यादा होता है जो इंडाइजेशन में मदद करती है। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स की वजह से वो मधुमेह धीरे धीरे रिलीज करता है खून में। इसलिए इनोवेशन के तरफ से वो कुकीज, ग्लूटेन फ्री स्नैक्स बना सकते हैं, जो बहुत अच्छा है हर एक किसी भी आयु में, और फ्लावर्स, पोरेज, छोटे छोटे बच्चों के लिए भी खाना बन सकता है बाजरे के जरिए। और 5 केजी और 100 केजी में भी पैकेट बनाया जाता है, और जेंडर इंक्लूसिव है। इसका मतलब है कि जब सब इसमें अपना हाथ बढ़ा सकते हैं, चाहे वो औरत हो या मर्द, सब लोग इस प्रोडक्शन में काम बटा सकते हैं, तो जेंडर इंक्लूसिव है। तो इसमें ज्यादा रिसर्च की जरूरत है, और इस चैट से हमें पता चलता है कि पिछले 30 साल से प्रोडक्शन एरिया वो ही रह चुकी है 1992 से 2020 तक, और जहाँ तक और दूसरे बाकी जो सीरियल्स हैं वो आगे बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे गेहूं, अन्य आदि, अनाज आगे बढ़ रहा है। तो दूसरे अनाजों की तरह इसका बढ़ावा नहीं हुआ है, क्योंकि 50% कल्टीवेटेड एरिया में वो छोटे आकार के किसान इसको उगाते हैं, और ये छोटे किसान उर्वरक नहीं ला सकते। धन्यवाद मैरियम, ये बहुत इंटरेस्टिंग था, और मुझे थोड़ी सी भूख भी लगी इतना सारा खाना देख के। बहुत बहुत धन्यवाद इस प्रेजेंटेशन के लिए। हमें ऑडियंस से बताना है कि Q&A का बटन है, और आप अपना प्रश्न वहां पे टाइप कर सकते हो, और इस घंटे के बाद Q&A सेशन है। और अब हमारे लिए गर्व की बात है कि अब अगला स्पीकर का मैं इंट्रोडक्शन करूंगा, डॉक्टर महालिंगम गोविंदराज। वो एक सीनियर साइंटिस्ट हैं, सीआरट में, और उन्होंने एक प्रेस्टीजियस अवार्ड उनको दिया गया है, जो उन्होंने 2022 में उसको मिला था।
ये अवार्ड जो वो साइंटिस्ट हैं जो 40 साल या कम की उम्र में उन्होंने कुछ बड़ा किया हो, तो ये उन्होंने रिकग्निशन में ग्लोबल इम्पोर्टेंस के वजह से उन्हें ये दिया गया था। तो हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि वो इस वेबिनार सीरीज में है और उन्हें आउटस्टैंडिंग लीडरशिप के वजह से बायोफोर्टिफिकेशन क्रॉप्स और उन्होंने आयरन और रिच पर्ल मिलेट इंडिया और अफ्रीका में काम किया था उसके वजह से, और उन्होंने सबसे पहला बायोफोर्ट पर्ल मिलेट में इन्वॉल्व थे जहाँ पे बायोसेमिनेशन एफर्ट्स और बहुत ज़्यादा कवरेज इन मटेरियल को दिया गया था, जहाँ पे 80% आयरन का इंटेक किया गया था अलग अलग वैरायटीज में, बाजरे की अलग अलग वैरायटी में। तो अभी 280 किसान इंडिया में इसको उगाते हैं और पर्ल आगे चल के बहुत सारे हिंदुस्तानी पर्ल मिलेट्स को उगाएंगे और ये बहुत अच्छा होगा आयरन के लिए और छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स के लिए। तो एक मेरे लिए एक गर्व की बात है कि गोविंद राज अपना प्रेजेंटेशन और अपनी सोच हमारे साथ बांटेंगे। धन्यवाद डॉक्टर केविन, आपने मेरा बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सुप्रभात, नमस्ते, नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद कि हमें इस अवसर ये अवसर दिया गया था मिलेट बायोफोर्टिफिकेशन के बारे में बात करने के लिए। तो इनके लिए इनका बहुत अलग अलग दृष्टिकोण है, तो एक दृष्टिकोण बाजरे के बारे में है और मैं इसके बारे में बताऊंगा कि कैसे अलग अलग पार्टनर्स दोनों इंडिया और अफ्रीका में कैसे बनाया गया था, ताकि आप देख सके कि हमारी हमने कैसे इसको किया था। तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि बायोफोर्टिफिकेशन आज और कल था, पर लेकिन कल नहीं होगा। तो हमारे सबसे बड़ी तकलीफ 3 अरब लोग में है कि सूक्ष्म पोषण तत्व नहीं है, और 3 अरब लोग जिनको विटामिन और खनिज की कमी है उनके खाने पीने के तरीके के वजह से। तो इसका मतलब ये है कि क्रॉप प्रोडक्शन ने एक बहुत अच्छा काम किया है हमारे धीरे धीरे हमारे सूक्ष्म पोषण तत्व की कमी अलग अलग स्टडीज में दिख रही है, और बहुत बहुत ज़रूरी है ये समझना कि अनाज उत्पादन में हरित क्रांति ने गरीबी और दीर्घकालिक पोषण की समस्या का समाधान नहीं किया गया है। तो और ये खाद्य सुरक्षा के लिए बहुत ज़रूरी है, और खाद्य सुरक्षा आज के लिए उसमें समझ सकते हैं कि भोजन और पोषण एक साथ है, तो बहुत सबकी जिम्मेदारी है और सबको समझना है कि बायोफोर्टिफिकेशन केवल एक जने की जिम्मेदारी नहीं है, ये हर किसी की जिम्मेदारी है। तो हम आपको बताते हैं कि एक ये रास्ता कैसे है और अलग अलग क्रॉप वैरायटीज के लिए। मैं अलग अलग वैरायटीज नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि अलग अलग खाना अलग अलग स्टेपल फूड्स है, लेकिन मैंने यहाँ वैसे भी बता दिया है। और बाजरे ने ये सिनारिया 40 साल से लिया हुआ है, आप देख सकते हो सोरगम, पर्ल बाजरा, फिंगर बाजरा और अलग अलग बाजरा है। तो आप देख सकते हो कि प्रोडक्टिविटी इन सालों में प्रोडक्टिविटी ऊपर गई है, और इनमें निवेश की जरूरत थी इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट में और आगे चल के भी।
मैं क्या जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि फूड प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी और इनपुट के ज़रिए मिल सकता है और हमें न्यूट्रिशन और वायबिलिटी को भी देखना होगा इन इन इनके लिए और आगे की जेनरेशन के लिए ये बहुत ज़रूरी है. अगर हम क्लाइमेट के बारे में बात करेंगे या पॉपुलेशन के बारे में बात करेंगे तो ये बहुत ज़रूरी है और आगे चल के एक निर्णय लेना पड़ेगा. और निर्णय लेने के लिए हमें देखना पड़ेगा कौन से कौन से कौन से फसलें ज़रूरी है अच्छे न्यूट्रिएंट्स के लिए. तो इसलिए ये वेबसाइट में है और डेटा अलग अलग क्रॉप्स में है 128 कंट्रीज में. तो हमने सबसे बड़ी प्रायोरिटी यहाँ लिखी हुई है, डोनर्स और क्वालिटी मेकर्स को फोकस करना पड़ेगा. और कैसे हम बायो फोर्टिफिकेशन करेंगे प्रमुख फसलों के लिए, तो उस तो बेस लाइन के बजाय के अलावा हम सक्सेस नहीं मेजर कर सकते हैं. तो ये 20वां साल है बायो फोर्टिफिकेशन प्रोग्राम का और इस वक्त ये तीन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, ये तीन सूक्ष्म पोषक तत्व बहुत ज़रूरी हैं और डेवलपिंग कंट्रीज में. तो यहाँ पे देखना है कि न्यूट्रिएंट टारगेट एक समझना पड़ेगा कि बायो फोर्टिफिकेशन का अपना मतलब है ताकि सूक्ष्म पोषक तत्व ताकि सूक्ष्म पोषक तत्व उसमें हो सके और अच्छा इम्पैक्ट बन सके. और इसलिए अनुमानित औसत आवश्यकताएं इसमें आती हैं. तो जो EAR है वो हर एक क्रॉप में होना चाहिए, फसलें में होने चाहिए. तो 47 ग्लोबल बेसलाइन है और 77 बेसलाइन है. तो अलग अलग क्रॉप्स हैं और सिग्निफिकेंस हैं. मैं देख रहा हूँ कि कैल्शियम भी बहुत ज़रूरी ट्रेट है, वो अलग अलग न्यूट्रिएंट्स के साथ आ रहा है. जब हम बाजरे की बात कर रहे हैं तो वो एक दूसरा एडवांटेज है फिंगर मिलेट, क्योंकि कैल्शियम भी है इसमें. और एक फीजिबिलिटी स्टडी है जो हार्वेस्ट प्लस टीम ने की थी और उन्होंने बताया था कि 50% के से ज़्यादा EAR कैल्शियम अलग अलग क्रॉप्स में. तो हम देख सकते हैं कि बायो फोर्टिफिकेशन से मिल सकते हैं अलग अलग वैरायटी के ज़रिए कैल्शियम मिल सकता है और बायो फोर्टिफिकेशन प्रमोट किया जा सकता है. तो जैसे हम देख रहे हैं विजिबल ट्रेट, और ये एक चैलेंज है. ये एक और जो टेक्नोलॉजी बनाई गई है माइनिंग इंडस्ट्री में, एक्सरे फ्लोरोसेंस स्पेक्ट्रोमेट्री. और अब हमने फर्स्ट और सेकंड जनरेशन किया गया है. ये सब प्लांटिफिकेशन के लिए आप मैप देख सकते हो यहाँ पे. और इस नक्शे में आप देख सकते हो बायो फोर्टिफिकेशन और अलायंस में नॉर्थ सेंटर एशिया और साउथ एशिया में. सो ये बहुत ज़रूरी है स्क्रीन करने के लिए और बहुत आसान है ऑपरेट करने के लिए. जिसी को भी कंप्यूटर के बारे में पता है वो ऑपरेट कर सकता है. और हम विटामिन ट्रेट इस टेक्नोलॉजी को, पर कैसे हम ये प्रिसिशन
कैसे प्रिसिशन को हम और अच्छा कर सकते हैं ग्लास स्टैंडर्ड्स और मैन्युफैक्चरर के साथ काम करते हुए देख रहे हैं कि ये हर एक क्रॉप के लिए है और देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा रेंज है राइस मीट राई चावल गेहूं मिलेट के साथ सबसे ज़्यादा वेरिएशन है क्योंकि ऐसे आप वेरिएशन को देख सकते हैं पाइपलाइन में और इसलिए एक बहुत एक बदलाव है बायोफोर्टिफिकेशन में एनालिसिस के इसमें एक वेरिएबिलिटी है और ये असेस करना पड़ेगा और पर्ल बाजरा बहुत इम्पोर्टेंट बाजरा बहुत बहुत ज़रूरी है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 47 टारगेट है 77 बेंचमार्क है और उस वक्त कमर्शियल कल्टीवर्स 120 से ज़्यादा कल्टीवर्स हैं इंडिया में और बायोफर्टिफिकेशन टारगेट ऑफ ब्रीडिंग और बहुत सारे पैसे उसमें खर्च होते हैं तो आप देख सकते हैं कि कमर्शियल कल्टीवर्स इस रेंज से कम है और ग्रीन वाला आप देख सकते हो कि कम है कुछ 10% 10% हो सकता है 50 ppm से ज़्यादा लेकिन 39 से कम है तो आप बेसलाइन इंडिया में 42 ppm से और ब्लू जो नीला वाला है वो 20% से है और वेरिएबिलिटी आप दूसरे स्लाइड में देख सकते हैं और बायोफोर्टिफिकेशन टारगेटेड रेट 98% लाइन से है तो इसलिए बहुत ज़रूरी है ट्रेड ब्रीडिंग और इंटीग्रेशन में फोकस करने के लिए फास्ट ट्रैक अप्रोच एक अगले स्लाइड में है जो आराम से मेन स्ट्रीमिंग लैंड एक्सप्लोर कर सकते हैं और क्रॉस पॉलिनेशन और ओपीवी देख सकते हैं और हाइब्रिड तो ये फिनोटाइपिंग किया था और आईएफई कोर लाइन और ए लाइन को एक्सट्रैक्ट किया था और वो फीमेल पेरेंट ब्रीडिंग की तरफ जाएगा नियर पेरेंट ब्रीडिंग के पास जाएगा और फिर ये कॉम्बिनेशन भी हम लोगों ने कोशिश की थी और डेडिकेट की थी पार्टनरशिप में और फंडिंग के साथ ताकि बायो 44 वैरायटी को हम लोग निकाल सके और उसका दृष्टिकोण और उसका अप्रोच जल्द हो और इसके अलावा हमें जेन प्लाज्म से एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा और दूसरे अप्रोचेस तो ये एक मिलेट टेस्टेड क्या स्नैपशॉट देते हैं अलग अलग कंट्रीज अफ्रीका में जहाँ पे पर्ल मिलेट बहुत ज़रूरी है तो आशा करता हूँ कि कुछ आप लोगों ने रीजनल सेंटर में पार्टनर किया होगा तिक्री साहब के साथ और ये 2 साल पहले की बात है तो ये बायो फोर्टिफाइड हाइब्रिड्स इंडिया में है और अफ्रीका में भी नाइजर में और आज नाइजीरिया ने भी किया हुआ है और डॉक्यूमेंट में उन्होंने ऐड किया है जो 15 अफ्रीका के स्टेट्स के साथ है और ये बताते हैं कि उसका पोटेंशियल बहुत अच्छा है 50 से 80% बहुत ज़रूरी है जिंक लेवल और आयरन के लेवल्स में तो ये ज़्यादा क्वांटिटेटिव वैरायटी बनाता है और आप में से कुछ लोगों ने भी पार्टिसिपेट किया होगा स्टूडेंट्स में फैकल्टी से आपको शायद दिलचस्पी होगी ट्रेड जेनेटिक्स के बारे में और स्टेबिलिटी के बारे में जानकारी लेने के लिए और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और पॉलीजेनेटिक क्वांटिटीज है नेचर में और स्टडीज के हिसाब से पर्ल बाजरा एक ऐसा अनाज है जिसने प्रॉक्सिमिटी और फिजिबिलिटी स्टडी सबसे अच्छा किया था बायोफोर्टिफिकेशन में तो पर्ल बाजरा सबसे ज़्यादा पर्ल बाजरा में सबसे ज़्यादा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है और एडिटिव जीन इंटरेक्शन में भी इसमें रिपोर्ट किया गया था
रिपीटेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, ट्रांसफरेबल है पेरेंट प्रोजेनीज में, और हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं, बहुत ज़्यादा डेटा है और उनको कांटेक्ट कर सकते हैं। ENT/E इंटरेक्शन बहुत ज़रूरी है, लेकिन ग्रैनेल से बहुत ज़्यादा कम है और उसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं, और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नेगेटिव इफेक्ट ऑन यील्ड के ऊपर जो नेगेटिव इफेक्ट है वो रैंडम मटेरियल में है, लेकिन हमेशा नेगेटिव नहीं होता। लेकिन स्टडीज ने डेमोंस्ट्रेट किया है, जो बड़ी पॉपुलेशन साइजेस हैं उनको सिलेक्ट किया गया था, जेनेटिक वेरिएशन बहुत बड़ा जेनेटिक वेरिएशन है न्यूट्रिशनल ट्रेट्स की जानकारी लेने के लिए, और ये बहुत ज़रूरी है बिलिंग साइकिल के लिए, और मेजर QTLs को रिपोर्ट किया जाता है हाई डेंसिटी और लो डेंसिटी मार्कर्स के लिए, स्क्रीनिंग के लिए, और XRA एक बहुत अच्छा मार्कर है। जब स्क्रीनिंग अवेलेबल नहीं है तो अलग अलग मेथड्स हैं जहाँ पे बहुत अच्छा रिजल्ट दिया गया था, सब मेथड्स को कंपेयर किया गया था और प्रूफ किया गया था। तो जेनेटिक गेन बहुत ज़रूरी है और माइक्रोन्यूट्रिएंट के साथ, और इस स्लाइड में आप पाइपलाइन हाइब्रिड ट्रायल्स देखोगे अलग अलग सेक्टर्स, कमर्शियल और बायोफोर्टिफाइड वाले भी। तो जो हरे हैं वो कॉम्पिटिशन हैं कमर्शियल हाइब्रिड्स, और लाल वाले पब्लिक हाइब्रिड्स हैं जो नेशनल सिस्टम में दिए गए थे, और ये दिखाता है कि फिजिबिलिटी है फॉर्मूला में। और हार्वेस्ट प्लस बहुत सारे पार्टनर्स के साथ काम करता है, केवल वैरायटी के साथ नहीं, तो अलग अलग बीज और डेवलपमेंट पार्टनर्स के साथ कोलैबोरेट करेंगे डेवलपमेंट प्रोसेस में भी, और दिखाते हैं अलग अलग न्यूट्रिशन और फीडबैक। और जब स्टूडेंट पॉपुलेशन के बारे में बात कर रहे हैं या न्यूट्रिशन स्ट्रेंथ्स, उनको वैल्यू किया जाना चाहिए सिस्टम में और रिसर्च और इन्वेस्टमेंट में। और बिजनेस के लिए या पॉलिसी डेवलपमेंट के लिए ग्रेन्स और छोटे छोटे क्रॉप सबसे कम स्टैंडर्डाइज किए गए हैं, तो और फसलें की स्टैंडर्डाइजेशन सबसे कम है, तो इसके वजह से स्टैंडर्ड्स और कोलैबोरेशंस के साथ अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के साथ कोलैबोरेट किया गया था ताकि स्टैंडर्ड्स डेवलप कर सकें, PAS पब्लिकली अवेलेबल स्टैंडर्ड्स 2, 3, और 4 आयरन क्रॉप्स के लिए। और ये कमर्शलाइजेशन और स्केलिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। ये फोकस करते हैं ग्रेन और प्रोडक्ट के कंटेंट में, और वो टेक्नोलॉजी इन्फ्यूज नहीं है, तो ये लार्ज स्केल प्रोक्योरमेंट में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो कौन सा इम्पैक्ट किया गया है दूसरे क्रॉप्स में, और इनमें बहुत अच्छा इम्पैक्ट किया गया था इंट्रोडक्शन में, और ये इनमें आयरन स्टेटस दिखाया जाता है 4 से 6 माह तक, और स्टडीज में देखा कि आयरन डिफिशेंसी रिवर्स हो जाती है 6 महीने बाद, और अलग अलग दूसरे भी बेनिफिट्स हैं जहाँ पे
दूसरे फायदे भी हैं, जो 200 से 250 ग्राम प्रतिदिन, तो ये दिखा रहे हैं कि कैसे आयरन के की मात्रा बढ़ रही है इंडिया और अफ्रीका में। तो बहुत सारे पार्टनर्स सीजी में, उनको पता है कि इसकी शुरुआत हो चुकी है, नेशनल प्रोग्राम ऑलरेडी क्वांटिटी 42 ppm इन आयरन और 32 ppm सिंक में इसकी टेस्टिंग प्रिंसिपल की जा चुकी है, तो कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट की तरफ जाएगा। और हम देख सकते हैं कि स्ट्रेटजी प्रोडक्ट प्रोफाइल CGI प्रीसेट है और 60 ppm में 35 ppm जिंक, जो 50% टारगेट से 50% है, और स्टैंडर्ड्स लेवल ऑफ न्यूट्रिशन है। और एक अच्छा आइडिया रिप्लेस करने के लिए और बैकग्राउंड रिप्लेस करने के लिए, और डायग्नोस्टिक मार्कर्स अवेलेबल है जनरेशन सिलेक्शन। और हर एक जनरेशन B/B और C/Pemmican ग्रोथ, पॉलिनेटेड ग्रोथ, नेट्रोजिकली पॉपुलेशन नीड को बदला हुआ है। तो मेन स्ट्रीमिंग शुरू हो जाती है और दूसरे क्रॉप्स हो सकते हैं, और टारगेटिंग ब्रीदिंग इन्वेस्टमेंट और कैपेसिटी मेन स्ट्रीमिंग की तरफ चली जाएगी। और ये समझ सकते हैं कि मेन स्ट्रीम प्रोडक्ट वायबल है मेन स्ट्रीमिंग के साथ। ये मेरी अंतिम स्लाइड है। अपॉर्चुनिटीज बहुत बड़ी हैं मिलेट के तरफ से। न्यूट्रिशन एक हेरिटेबल ट्रेट है, मैच्योरिटी दूसरी मैच्योरिटी ट्रेट रिकमेंडेड है अलग अलग क्रॉप वैराइटीज में, अलग अलग टारगेट प्रोडक्ट प्रोफाइल के जरिए, या तो नेशनल या रीजन पॉलिसीज में। सीड प्रोडक्शन और स्केलिंग होना चाहिए बायो फोर्टिफाइड क्रॉप्स में। नेटवर्क और प्रोजेक्ट्स स्केल हो सकते हैं अफ्रीका में, ताकि उनका असर हो और डेमोंस्ट्रेशन और अनुभव हो। तो साथ में काम करना, मेन स्ट्रीमिंग टारगेट क्रॉप्स और लोस टारगेटेड क्रॉप नहीं, सब मेन स्ट्रीम में नहीं, जहाँ पे सब कुछ क्रॉप्स को प्री ब्रीडिंग की जरूरत होती है। जैसे अलग अलग बाजरे में सोरगम में बहुत प्री ब्रीडिंग वर्क किया गया था, दूसरे फसलें के भेंट में, और कॉफी पीजीएमपी चिकपी उन सबको डी ब्रीडिंग की जरूरत थी। और बायो फोर्टिफिकेशन प्रायोरिटी इंडेक्स ये मदद करता है एडिशनल क्रॉप्स बनाने के लिए, और कैपेसिटी डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेन स्ट्रीमिंग के लिए। एंड मिलेट न्यूट्रिशन एक तरीका है ताकि प्रोग्रेस कर सकते हैं और मार्केट सेगमेंट के साथ चल सकते हैं अफ्रीका में। जैसे अगर हमें ज़्यादा रिसोर्सेज बढ़ाना पड़े, प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है, और हम इग्नोर नहीं कर सकते कमर्शलाइजेशन एंड ड्राईलैंड क्रॉप्स में, एशिया और अफ्रीका में दोनों में। रिसोर्स मोबिलाइजेशन ड्राईलैंड क्रॉप्स के लिए बहुत ज़रूरी है, और नेटवर्किंग पार्टनरशिप के जरिए ये अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, ये अवसर मिल सकता है अलग अलग एरियाज में। और पोजिशनिंग बायो फोर्टिफाइड वैरायटी क्लाइमेट चेंज, हम
45 varieties in relation to the climate aspect. क्लाइमेट एस्पेक्ट के रिलेशन में सोर्स और कैपेसिटी देंगे और मॉडलिंग एस्पेक्ट देंगे जो बहुत इम्पोर्टेंट है. तो इसलिए न्यूट्रिशन इंडिकेटर और रिस्क प्रोजेक्शंस दोनों क्लाइमेट और पॉपुलेशन के लिए मिलेट ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देते हैं. और बहुत बहुत धन्यवाद सब पार्टनर्स का ICARCG. धन्यवाद. Okay, thank you very much, Dr. Govindarash, for an exciting and stimulating presentation. बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर गोविंदराज. बहुत सारे प्रश्न सामने आए हैं. कुछ मिनट हैं इनको इनका जवाब देने के लिए. मैं सबसे पहले निवेदन करूंगा कुछ प्रश्न मैरियम से पूछेंगे और गोविंदराज से और फिर हरीश से भी. मैरियम, बहुत सारे प्रश्न थे. हम उसमें से तीन प्रश्न आपको देंगे ताकि आप तीन प्रश्न एक साथ का जवाब दे सको. एक प्रश्न है, बाजरे में सबसे ज़्यादा अहम बाजरा कौन सा है और हम बाजरे के बारे में ऐसे क्यों बात करते हैं कि एक ही बाजरा है. हमें अलग अलग बाजराओं के बीच में अलग अलग होने चाहिए क्योंकि हर एक बाजरे का कैरेक्टरिस्टिक अलग है. और आपने बताया कि कुछ वुमेन्स क्रॉप था या कुछ ऐसे आपने बताया और अर्बन हाउस होल्ड्स के लिए अट्रैक्टिव नहीं है क्योंकि मिलेट्स में बहुत समय लगता है बनाने में. तो क्या आप इन दोनों प्रश्नों का जवाब दे सकती हैं? एक एक करके आप बता सकते हैं. तो सबसे पहले सवाल है कि सबसे जरूरी बाजरा कौन सा है और एक बाजरे के बारे में क्यों बात करते हैं और अलग अलग बाजराओं के बारे में क्यों नहीं बात करते हैं? क्योंकि अलग अलग प्रकार के बाजरा हैं. तो जैसे मैंने प्रेजेंटेशन में बताया कि एक बाजरा नहीं है जो जरूरी है, वो रीजन के ऊपर डिपेंड करता है. और WCA टेल मिलेट जरूरी है और सोरगम जरूरी है. जब आप ईस्ट अफ्रीका में जाते हो तो फिंगर मिलेट. अगर आप इंडिया में हो तो आपको 7 प्रकार के बाजरा मिलेंगे. तो इससे आप कहाँ हो इससे संबंध रखता है. और कुछ लोग बोल रहे थे कि मिलेट्स अट्रैक्टिव नहीं होते घरों के लिए क्योंकि उनको बहुत समय लगता है बनाने में. इसके बारे में क्या बात कर सकते हो? तो हाँ, जरूरी है, उसको बनाने में समय लगता है घर पे. हाँ, बहुत समय लगता है लेकिन काम करता है. जैसे अब हम शुरुआत कर रहे हैं छोटे किसानों के साथ, ये इससे पहले कि उन्हें बड़ी बड़ी मशीनें मिले ताकि ये काम कर सके, पर लेकिन ये कर रहे हैं क्योंकि ये अफोर्डेबल है, एक्सेसिबल है. और ऐसे ही जहाँ पे इम्पोर्टेशन नहीं लगता तो और गोविंदराज, क्या आप बता सकते हो मार्कर असिस्ट सिलेक्शन और QTLs ब्रीडिंग में क्या है, जहाँ पे आपने सिलेक्शन केवल किया था प्रजनन के लिए या मार्कर्स के लिए? बहुत अच्छा प्रश्न है. ये डेवलप हो रहा है और वेरीफाई हो रहा है कोविड से पहले. और अब तक जो प्रोडक्ट रिलीज हुआ है वो रेगुलर ब्रीडिंग प्रोग्राम के जरिए है, लेकिन अब जो मार्कर एप्लीकेशन धीरे धीरे शुरू हो रहा है क्योंकि 4 मार्कर्स हैं जिंक के लिए और SNP में ज़्यादा मार्कर्स नहीं हैं और वो उसका इस्तेमाल किया जाता है बाली मटेरियल स्क्रीनिंग के लिए. क्या आप जिंक एंड आयरन के रिश्ते के बारे में या जो रिलेशनशिप है उसके बारे में बात कर सकते हो और ज्यादा फाइबर कंटेंट के बारे में भी? या
The iron and zinc are always in a correlated positive. Iron or zinc पर्ल मिलेट में है और बहुत सारे क्रॉप्स में, सीरियल और लेग्यूम्स में भी बहुत सारी लेखक हैं बायोफर्टिफाइड लाइन के लिए केवल ही नहीं, लेकिन रैंडम मटेरियल है जहाँ स्ट्रेंथ वही हो। और दूसरा वाला फाइबर, आपने कोरिलेशन बताया था, प्रश्न ये था कि हाई फाइबर कंटेंट बायो अवेलेबिलिटी को कम करता है आयरन एंड जिंक की मिलेट में। इन जनरल इट्स नॉट वेरी स्पेसिफिक अवेयर दैट एंड इट्स नॉट डीपर रिसर्च हैज बीन डन दैट लेवल आफ्टर पोस्ट। इतनी सारी रिसर्च नहीं की गई है इसके बारे में, लेकिन क्लिनिकल स्टडीज बायो अवेलेबिलिटी में स्टडीज ने रिपोर्ट किया था कि 7-8% बायो अवेलेबल आयरन के लिए और 20% जिंक के लिए और पर्ल मिलेट के लिए। बायो फोर्टिफाइड और नॉन बायो फोर्टिफाइड के बीच में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि बायो अवेलेबिलिटी वही है, लेकिन आपको एडवांटेज कहाँ मिलेगा, जहाँ जब आप ब्रीदिंग टारगेट मिला रहे हो, क्योंकि परसेंटेज मिल जाता है। धन्यवाद मैरियम, आप दिखा रहे थे फोटोज प्रोसेस फूड्स के ऊपर। तो एक प्रश्न है कि पर्ल मिलेट का इस्तेमाल किया जा सकता है ताकि गेहूं के आटे की जरूरत कम हो पर्ल मिलेट के इस्तेमाल के जरिए? हाँ, हम लोगों ने कोशिश की थी इंस्टीट्यूट में और ये हुआ था। तो हम लोगों ने आटा बनाया था सरगम और बाजरे के साथ, गेहूं और बाजरे के साथ, और काम किया था। तो कितनी प्रतिशत आप इस्तेमाल कर सकते हो? 60% गेहूं और 40% बाजरा। अभी दूसरा प्रश्न थोड़ा कंट्रोवर्शियल है। तो बाजरा का यील्ड बहुत कम है, तो ब्रीडर्स क्या कर रहे हैं बाजरा का यील्ड को ऊपर लाने के लिए? Yes, please, Marion. All right. Yeah, breeders are really working, and as we breeders काम कर रहे हैं। तो जैसे हम लोगों ने बताया, हम अभी शुरू कर रहे हैं, सब कुछ एक साथ तो नहीं बदलेगा, धीरे धीरे हम वहां पहुंचेंगे, लेकिन हम काम कर रहे हैं। नाइजीरिया में 3 मिलियन लोग हैं और ये साल 3 वैरायटीज निकले, तो एक साथ तो सब नहीं बदलेगा, लेकिन धीरे धीरे हम बहुत काम कर रहे हैं। गोविंद राज, इंडिया में बाजरे की प्रश्न है, क्या आगे की जरूरतें को ध्यान में रखते हुए न्यूट्रिशन मिलेट न्यूट्रिशन से मिल सकेगा इंडिया से? तो हाँ, ये कुछ कुछ स्टेट्स में है, राजस्थान, महाराष्ट्र, इंडिया, साउथ इंडिया। पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी प्रोसेसिंग में और फूड प्रोडक्ट मेकिंग के लिए उसका इतना स्केल नहीं है, डिमांड स्टेट नहीं है। तो इंटरनेशनल मिलेट इवेंट एक इंटरनेशनल इवेंट है जहाँ पे बहुत सारे व्यापारी खाने की इंडस्ट्री से आ रहे हैं अपने मिलेट के लिए। तो नई टेक्नोलॉजी भी है और इंस्टीट्यूट्स हैं जो पोस्ट हार्वेस्ट में डेडिकेट करते हैं और पोस्ट टेक्नोलॉजी में डेडिकेट करते हैं। हम लोगों ने काम करना शुरू किया था, जैसे वैली चेन फूड प्रोडक्ट भी दूसरा कदम है बायो फोर्टिफाइड के लिए, जहाँ पे हम न्यूट्रिशन के बारे में बात करते हैं। तो इसलिए हम इस इम्पैक्ट को पहुँचने में और बायो फोर्टिफाइड प्रोडक्ट बनाने में हम कामयाब हो ही जाएंगे। और बीन्स, लैटिन अमेरिका में तो बीन्स बन ही रहे हैं, बायो फोर्टिफाइड बीन्स बन ही रहे हैं।
और अभी प्रोड्यूस हो सकता है, मार्केट में पहुंच सकता है अलग अलग ऑप्शंस के जरिए। और एक दूसरा प्रश्न है, क्या एवरेज इफेक्ट है बायोफोर्टिफिकेशन का ग्रेन यील्ड पर मिलेट में? वो मैंने स्लाइड में बताया था, एवरेज है 3 टाइम पर हेक्टर। तो कुछ हाइब्रिड्स गए थे 3.6 में। तो जैसे आप बोल रहे हो कि कोई नेगेटिव कोरिलेशन नहीं है बायोफोर्टिफिकेशन और यील्ड के बीच में, कि नेगेटिव कोरिलेशन है। बायोफोर्टिफिकेशन ट्रेड कम नहीं है यील्ड में। और एक ट्रेंड है जो सिग्निफिकेंट नहीं है, पब्लिकेशन और डेटा जनरेशन अलग अलग पार्टनर्स के साथ, पर इसको बहुत अच्छे से टेस्ट करना पड़ेगा जब हम मेन स्ट्रीमिंग करेंगे। मेन स्ट्रीमिंग में हम लोग कॉर्पोरेट कर रहे हैं बैकग्राउंड में, पर फिर हमें कंसिडरेशन लेना पड़ेगा साइमल्टेनियस सिलेक्शन में। लेकिन जैसे मैंने कहा था स्ट्रेटजी में, और हमें एक बड़ी पॉपुलेशन सिलेक्ट नहीं करना पड़ेगा। एक नेगेटिव इम्पैक्ट है ज़रूर, लेकिन इसको संभाला जा सकता है। मेरे ख्याल से आपने बताया कि नेगेटिव ट्रेंड है, लेकिन सिग्निफिकेंट नहीं है साइंटिस्ट के हिसाब से। साइंटिस्ट होने के हिसाब से मैं समझ सकता हूँ कोरिलेटेड नहीं है। और एक एक बड़ी रुकावट नहीं है जितना मुझे समझ में आ रहा है। एक एग्जांपल मैं समझ सकता हूँ यहाँ पे, प्राइवेट सेक्टर हाइब्रिड जो कमर्शियलाइज होता है, उनका मार्केट शेयर भी बहुत बड़ा है 5 साल पहले। तो बहुत बहुत धन्यवाद गोविंद राज। अभी एक प्रश्न हरीश के लिए। प्रश्न है, अनलीशिंग पावर ऑफ मिलेट्स को नेशनल प्रोग्राम का सपोर्ट चाहिए की जरूरत रहेगी नेशनल प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम्स में, क्या आपका प्लान क्या है ताकि कैपेसिटी बिल्डिंग नार्स प्रोग्राम्स में बन सके? धन्यवाद इस प्रश्न के लिए केविन। तो जैसे मैं स्लाइड में बता रहा था, हम लोगों ने नार्स हमारे प्रोग्राम में 17 कंट्रीज एक साथ मिल रहे हैं, और हम हर एक प्रोग्राम को देख रहे हैं और देख रहे हैं कि उनमें से खामियां क्या हैं और क्या ज़रूरतें हैं। और जैसे कि हम लोगों ने आज हम ईस्ट सदर्न अफ्रीका कमेटी के साथ मिल रहे हैं 8 NARS, और हम लोग कैपेसिटी नीड्स के बारे में बात करेंगे जो इस रीजन में एग्जिस्ट करती हैं। तो जो हमें ज़रूरत है वो है एक सिस्टमेटिक इवेल्यूएशन और सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट मल्टीपल ईयर्स के लिए। और मेरे ख्याल से एक सिग्निफिकेंट एफर्ट होगा जहाँ पे प्रोग्राम्स हैं जिसके पास सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट्स होंगे और बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स कर सकेंगे इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स के जरिए कंट्री गवर्नमेंट्स में। धन्यवाद हरीश। मैरियम, आपके लिए एक प्रश्न, प्रिसर्व मिलेट की प्रीमैच्योरिटी पीरियड क्या है जो आपने रिलीज की थी? तीनों सालाना मैच्योर होते हैं, तो 75 दिन। अभी एक प्रश्न तुम तीनों के लिए, क्या हमें हाइब्रिड मिलेट्स को प्रायोरिटाइज करने के करना है यील्ड मिलेट? यस सर, या हाँ या ना? हाँ गोविंद राज, हाइब्रिड हाँ या ना? हाँ हरीश, हाँ या ना? हाइब्रिड धन्यवाद। मेरे ख्याल से हाइब्रिड एक कंट्रीब्यूशन हो सकता है यील्ड इंप्रूवमेंट के लिए। तो हमें हमारा समय समाप्त हो रहा है, तो कुछ प्रश्न थे कि गोविंद राज सीड सिस्टम के बारे में जवाब दें, क्या कुछ ऐसा है कि सीड सिस्टम्स किसानों तक पहुंचे अलग अलग वैरायटी के साथ?
सीड सिस्टम इंडिया में बहुत अच्छे से बना हुआ, अगर वो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में हो सकता है, तो जब अफ्रीका में बात कर रहे हैं तो अलग अलग कंट्रीज एशिया में जहाँ पे मिलेट सक्सेसफुल मॉडल्स रेप्लिकेट किए गए थे, और सीड सिस्टम अकेला नहीं है पेरेंटल लाइन और डिस्ट्रीब्यूशन टेस्टिंग नेटवर्क्स में, और इस तरह से सीड सिस्टम को स्ट्रेंथन किया जा सकता है क्योंकि इनके पास कंटिन्यूस फ्लो ऑफ मटेरियल्स की जरूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं एक प्रश्न से हरीश मरियम गोविंदराज का धन्यवाद करना चाहूँगी। अलग अलग प्रेजेंटेशंस और Q&A डिस्कशंस, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका जो कॉल में है और डिस्कशन पीरियड के लिए। और मेरा प्रश्न तुम सब के लिए है, अगर मिलेट्स इतने ज़रूरी है और हम सबको पता है, क्यों हमने अब तक इंतज़ार किया इसके बारे में काम करने के लिए? तो पूछो आज क्यों नहीं, 10 साल पहले क्यों नहीं, 20 साल पहले क्यों नहीं? गोविंदराज तो 10 साल पहले से ही कर रहे हैं, लेकिन पहले क्यों नहीं? और दूसरा प्रश्न है, क्या हम कर सकते हैं ताकि मिलेट का इम्पैक्ट ज़्यादा हो? तो ये दो प्रश्न हम दर्शकों के साथ बांटना चाहते थे ताकि न्यूट्रिशन और फूड सिक्योरिटी का प्रचार हो सके। तो बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस सेमिनार और वेबिनार्स मिलेट्स के ऊपर किया था। तो आपका बाकी का दिन शुभ जाए। धन्यवाद। धन्यवाद। नमस्ते।